नमस्कार, मैं हूँ प्रभा पांडे। प्रभास किचन रेसिपी में आप लोगों का स्वागत है। इन दिनों हमें खांसी बहुत ज़्यादा आ रही थी, कोई भी दवा काम नहीं कर रही थी, तो मेरी बहू रानी ने ये घर की दवा बना करके दिया और हमें बहुत फ़ायदा किया। तो हमने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं। ये हमने मीडियम साइज़ की 2 प्याज ले लिया है, ये 2 टुकड़ा अदरक के ले लिया है। अब दोनों को हमें अच्छे से साफ़ करके जूस निकाल लेना है। तो ये हमने दोनों को अलग अलग जूस निकाल लिया है, एक साथ नहीं निकालना है, अलग अलग ही निकालना है। और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको हमें बहुत पहले से निकाल करके नहीं रखना है। जब आपको पीना हो उसी समय आप इसको निकाल करके पीजिए। अब इसको हमें किस तरह से पीना है ये भी हम आपको बताते हैं। तो ये हमने एक कप ले लिया है। अब इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच प्याज का रस और 2 चम्मच अदरक का रस। ये बहुत ही अच्छी दवा है कि आप सोच नहीं सकती हैं कि कितनी अच्छी दवा है, क्योंकि ये हमें तो बहुत ही फ़ायदा किया, मेरे बेटे को भी बहुत फ़ायदा किया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि बेटे को भी हमारे बहुत खांसी आ रही थी। उसको मेरी बहू रानी ने यही दवा दिया था और बहुत जल्दी उसको आराम मिल गया था। अच्छे से इसे हमें मिला लेना है और इसे गर्म करके पी लेना है। और इसको पीने के बाद आधे घंटे तक आप पानी या कोई भी चीज़ ना खाइएगा ना पीजिएगा। और इसमें एक तरीका और है, जो कड़वा नहीं खाना चाहते, तीखा नहीं खाना चाहते, तो उनके लिए भी ये अलग तरीके से बना के दे सकती हैं। तो ये 2 चम्मच प्याज का रस ले लेंगे और ये 2 चम्मच अदरक का रस ले लेंगे और ये हम ले लेंगे शहद। नॉर्मल शहद है जो बाज़ार में मिलता है। तो 1 चम्मच हम इसमें शहद डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। इसको अच्छी तरह से मिलाना है। और प्याज अदरक तो सभी के घरों में रहते हैं, तो सब लोग बहुत आराम से इस दवा को बना सकते हैं, पी सकते हैं। और इसे दिन में 3 बार पीना है, एकदम खांसी भाग जाएगी। तो ये हमने अच्छी तरह से इसको भी मिला दिया। ये देखिए मिल गया। इसको भी हमें गरम करके पीना है और आधे घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। इसका भी ध्यान रखना हमको अच्छे से। तो ये लीजिए, घरेलू दवा हमारी तैयार है। आप आराम से इसको बना करके पीजिए, पिलाइए। बच्चों को भी आप इसको दे सकती हैं, लेकिन थोड़ा सा कम करके दीजिएगा। और आप ज़्यादा भी आधा आधा कप तक आप इसको पी सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी पीने में। तो चलें आप लोग बनाएं और पिएं। इस समय खांसी बहुत आ रही सबको। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर करें। थैंक यू। गुड डे।